नहीं सर। लोग कालाजार हो रहा है, दिन रात देख रहे हैं, टाइफाइड हो रहा है, बहुत सारे फीवर मच्छर कारण हो रहा है। मशीन रखा हुआ है नगर पालिका में। नहीं, जैसे क्या कहते हैं, आप देखिए नगर पालिका में जब मालूम हुआ कि डेंगू फैल रहा है, एक दूर खाना पूरी किया, फिर जाके बंद हो गया। वही न बात है। बाहर में तो जैसे अपराध है, पुलिस उस तरह अगर जैसे कालाजार के लिए क्या कहते हैं देती है, छिड़काव करती है, उस तरह अगर प्रशासन भी बार बार छिड़काव करे पुलिस डिपार्टमेंट, तो अपराध घटेगी, उत्पादन कम होगा। एडमिनिस्ट्रेशन सरकार के हाथ में है। वही तो। पुलिस अगर ऑनेस्ट होगी, पुलिस प्रशासन अगर ऑनेस्टी दिखावे, तत्पर रहे, कोई घटना की जानकारी मिली और तुरंत फ्लाई कर गए, इस तरह का बात तो है नहीं। घटना के होती है भी, प्रशासन या पुलिस प्रशासन एक बड़ा दुर्भाग्य है। भारत ही नहीं, बिहार ही नहीं, भारत का दुर्भाग्य है। यहाँ जब कोई घटना घट जाती है तब सरकार सक्रिय है। नहीं, कुछ राज्य में है ना, और कुछ अदर कंट्री में है, घटना होने से पहले वहाँ की सरकार सतर्क रहे। वही अब मच्छरदानी ये नमूना है। ये भारत बिहार सरकार की